Namrata, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। और आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप भी ऐसा कौन सा रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसे ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, तो उसका फायदा रहता है कि जब वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊँ तो आपको पता चल जाता है।